वायरल फीवर, सर्दी, खांसी, जुकाम से आजकल बड़े बुजुर्ग बच्चे सब परेशान हैं। 3 दिन में आराम मिलेगा ऐसा एक काढ़ा बनाएंगे। 1 गिलास पानी लेना है, उसमें 4 से 5 तुलसी के पत्ते, 1 काली मिर्च, 1 लौंग और छोटा सा अदरक का टुकड़ा इसमें ऐड कर देना है। 2 बाफ आने तक उबाल लेना है, छान लेना है। गुनगुना है तभी हमें रात में सोने से 5 मिनट पहले इसे गर्मा गर्म पी लेना है। ये काढ़ा पीने के बाद कंबल ओढ़कर सो जाना है तो तुरंत हमें पसीना आता है। पसीना जैसे भी आता है तो फीवर कम होने लगता है। सर्दी जुकाम खांसी में अच्छे से आराम मिल जाता है। बड़े लोग हैं तो 1 गिलास पूरा लेना है और छोटे बच्चे हैं तो आधा ग्लास ही पीना है। अच्छे रिजल्ट मिलेंगे 3 दिनों में।